गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। सो गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ मैगी। सो गाइस, मैं पहले सारा सामान निकाल लेती हूँ। गाइस, ये मेरी बहन है। कितनी वो है। सो गाइस, आज मैंने कैंटीन का शैम्पू करा था। शैम्पू चलिए गाइस, देखो गाइस, ये कितनी चंट है, कैसे चढ़ रही ऊपर। सो गाइस, चलिए मैं अपना सारा सामान निकाल लेती हूँ। सबसे पहले मैं मारी गाइस, मैंने कढ़ाई निकाल ली। सो गाइस, अब हम तेल निकालेंगे। तेल को ऊपर वाली बोतल है ना, वो तो लो, ये देखो गाइस, ये बोतल। सो हाय गाइस, इसमें तेल डाल देते हैं फर्स्ट। तेल डाल दिया। अब चलो हम प्याज काटते हैं। इसको हम इतने गरम होने देते हैं। प्याज, अगर प्याज कटेगी ना तो फिर मैं आइस बंद कर लूंगी। अभी कर लिया। ये देखो, ये कैसे काटती है। ये देखो, बिना पपीती कड़ी होती है। ज्यादा सो गाइस, इतने मैं गाना गा लेती हूँ। कासे की थाई मबल चान को सिक्का, मैं तेरी रानी, तू मेरा हुकुम कोई कहा, मेरा हुकुम कोई का। ना धीरू दिशा नहीं थे। ना दिन कलर की मेरू, अरे भले चुमे और मेरी गाजरी को फिरू। ना धीरू दिशा नहीं करना छील रही हो, नहीं छीलना। ना धीरू ना मीरू, ना दिन कलर की मीरू, अरे भले चुमे और मेरी गाजरी को दिरू। तू धना मेरो ना, ये छील लिया मैंने गाइस, मैंने छील दिया। दीदी, जो पिंक होते हैं उसके अंदर से पर्पल क्यों निकलते हैं? हाँ, ये जो पिंक होते हैं इसके छिलके, इसके अंदर से पर्पल क्यों निकलते हैं? गाइस से पूछो, गाइस बताएंगे। गाइस, ये जो पिंक होते हैं ये छिलके क्यों है? सो गाइस, आप ऐसे तो बोल नहीं सकते, तो आप कमेंट में लिख के दे दीजिए। कैसे? मैं कह रही थी कि ये जो पिंक होता है इसके अंदर से पर्पल कैसे निकलता है? अच्छा, समझ आया, क्योंकि इसको पेंट करके रखो और ये सूख जाता है। वाओ गाइस, क्या नया दिमाग आया है इस लड़की में। और ये देखो, इसको छिलका इसके अंदर से पूरा वाइट निकलता है। आय हाय, आप मेरे तो आँखें गाइस को अपना पेट क्यों दिखा रही है? एक मिनट रुक जाओ दीदी, पानी लाई। सो गाइस, हम इसको अपनी एक कटोरी में डाल देते हैं।
दिशा आज टमाटर वाली भी खा लोगे? हाँ। टमाटर वाली? पक्का? पक्का। पक्का? पक्का। पक्का? पक्का। पक्का सकते हैं। पक्का ना? पक्का। पक्का ना? पक्का। अरे पक्का ना? गाइस से पूछ ले। हेलो गाइस। गाइस वहाँ है। ये देखो चमटी और ये देखो गैस। मेरा दूध, ये देखो गाइस मेरा दूध, ये देखो मेरा गाइस, गाइस मेरा देखो दूध, गाइस देख लो मेरा दूध। गाइस इसके बाद मुझसे मैं पाता है। टमाटर टमाटर बड़े मजेदार, वाह टमाटर बड़े मजेदार, टमाटर बड़े मजेदार, वाह टमाटर बड़ा मजेदार। एक दिन इसको चींटी ने खाया, हाथी को भी मार भगाया। सो गाइस चलो हम तेल गरम कर लेते हैं। तेल गरम हो गया या नहीं हुआ? नहीं हुआ, कतई ही ना होएगा, कतई ही। चल गई गैस, जल गई गैस, जल गई। Like a twins. ओए ऐसे नहीं होता चीज। तो गाइस हम मैगी खा लेते हैं। गाइस बेइज्जती करवा रही हूँ। निशा जाओ, वो कैंची है ना येलो कलर की, लेके आओ जाओ। गाइस देखो मैं कैसे कट करती हूँ। तो ये गरम हो चुका है। आप उतार के दिखाओगी गाइस को? नहीं दिविशा, नहीं ऊपर चढ़ रही हो, अब नीचे नहीं उतरेगी। तू नहीं खाया था, तू नहीं खाया था। तो गाइस तेल गरम हो चुका है, चला हम देते हैं। हमारे ना बहुत ज्यादा
अच्छा हमारी बहुत ज्यादा क्या टॉय ऐसे नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। खाइए ना, पक्का पक्का खाइए ना तुम। हाँ पक्का खा लो तो पक्का ना, पक्का पक्का ना, पक्का पक्का ना, पक्का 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 पक्का। दीदी देखना निशान है क्या, देखना निशान है क्या कमर पे, देखो। हाँ हाँ यहाँ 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 हाँ निशान है। दर्द हो रहा है मम्मी, ट्यूशन ऊपर स्टेप पे चढ़ गई, नीचे उतरी, छलांग नीचे करी, कमर पे वो रगड़ डंडा था। नहीं आना मम्मी के पास। ओए नहीं आना, नहीं विशाल गिर गया। टाइगर चढ़ता है इसके ऊपर। गाइस ये देखो हम खाते हैं मसाला, मसाला खाते हैं हम गाइस। बहुत भी चलती है।